इडली भी वही टाइप की हो जाती है। क्वेश्चन लीड नहीं लगाया, लीड नहीं लगाया। आप तो शुरू से बताइए भाई सब डोसा कैसे बनाते हैं। चलिए आप लीड लगाना चाहिए। जैसे कोई भी स्टीम चीज है ना, जैसे इडली के लिए भी लीड लगता है, वो सॉस रहती है। ढोकले के लिए भी लगाने से ज़्यादा अच्छा होगा। ये मेमोरी कार्ड में आ जाएगा। डला हुआ 4 GB मेमोरी कार्ड है इसके अंदर। तो कौन सा बड़ा वाला है? 4 GB का है, हाँ बड़ा वाला जो आता है।